नमस्कार। cleverandflavor.com पे आप सबों का स्वागत है। फरवरी से मार्च के महीने मौसम बदलने से जो सर्दी खांसी, शरीर में दर्द, जोड़ों में दर्द होता है, उसके लिए मैं स्पेशल हलवा बनाई, जिसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जिन्हें कमजोरी या दर्द की शिकायत हो, उन्हें आप ये हलवा सालों भर दे सकते हैं। ये बहुत ही लाभकारी है, बहुत फायदेमंद है। हल्दी और अदरक 300 ग्राम है। इनको हम इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आप देख सकते हैं सारा अदरक और हल्दी हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर ले लिए। अब इसे हम मिक्सी के जार में डालकर महीन पीस लेंगे। पिसे हुए अदरक और हल्दी को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। जो हमारा बचा हुआ था उसे भी हम पीस लेंगे। गैस पे एक लोहे का कढ़ाई रखेंगे। गैस चालू करेंगे। अब हम कढ़ाई में बड़े चम्मच से 2 चम्मच घी डालेंगे। धीमी आंच पर पहले हम घी को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम 60 ग्राम अखरोट डालेंगे। 2-4 बार अखरोट को चलाकर अब इसमें हम 55 ग्राम बादाम डालेंगे। 25-30 सेकंड बादाम को भूनकर अब इसमें हम 60 ग्राम काजू डालेंगे। इन सबको थोड़ी देर भूनकर अब इसमें हम 40 ग्राम किशमिश डालेंगे और उसे भी इसमें हम अच्छी तरह से मिलाकर भून लेंगे। इन सबको भूनने में 1 से 2 मिनट का समय लगा। अब इन सबको हम प्लेट में निकाल देंगे। सारे सूखे मेवे को घी में भूनकर हम निकाल लिए हैं। अब इसे हम हटाकर रख देंगे। ड्राई फ्रूट रोस्ट कर जो घी बचा है उसी में सरसों का तेल मिला देंगे और उसी में हम हल्दी अदरक को भूनेंगे। घी और तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया। अब इसमें हम बड़े चम्मच से 1 चम्मच अजवाइन और मंगरेल मिलाकर डाल देंगे। अजवाइन और मंगरेल चटक गया है। अब इसमें हम पिसा हुआ अदरक और हल्दी डाल देंगे और धीमी आंच पर इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे। धीमी आंच पर हल्दी और अदरक को हम जितनी अच्छी तरह से भूनेंगे, हलवा हमारा उतने लंबे समय तक चलेगा, जल्दी खराब नहीं होगा। 8 से 10 मिनट इसे हम अच्छी तरह से भून लिए। इसे अभी हम और भूनेंगे। अब भूनकर एकदम अच्छी तरह से सुखा देंगे। जिससे अच्छी तरह सुखाकर हम इसे भून लिए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आधा पीस जायफल है, इसे हम घिसकर या कूटकर डाल सकते हैं। खलर में डालकर इसे हम कूट लेंगे। कूटने के बाद इसे इस तरह से रगड़कर हम इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। अब इस कूटे हुए जायफल को हम एक प्लेट में पलट लेंगे। सारे भुने हुए ड्राई फ्रूट को हम दरदरा कूटकर निकाल लिए हैं। 375 ग्राम गुड़ है, इसे हम कूट लेंगे। जिस कढ़ाई में हम हल्दी अदरक को भुने थे उसी कढ़ाई में हम पाक तैयार कर लेंगे। गुड़ कूटकर हम कढ़ाई में डाले हैं। इससे गुड़ हमारा जल्दी पिघलेगा और पाक हमारा जल्दी तैयार होगा। अब इसमें हम 2 चम्मच के लगभग पानी डाल देंगे और गैस चालू कर देंगे। गुड़ कूटा हुआ है, पानी भी हमने कम डाला है, इसलिए पाक हमारा जल्दी तैयार हो जाएगा। इस पाक को तैयार करने में हमें 2 से 3 मिनट का समय लगेगा। पाक हमें बहुत ज़्यादा कड़क नहीं बनाना है, क्योंकि इसका हमें हलवा बनाना है, लड्डू नहीं। लड्डू बनाने के लिए हम पाक को थोड़ा कड़ा कर सकते हैं। एक बाउल में पानी लेकर कुछ बूंद पाक का डालकर हम इसे चेक करेंगे कि पाक हमारा अच्छी तरह से तैयार हुआ या नहीं। आप देख रहे हैं कि पाक हमारा अच्छी तरह से तैयार हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। भुना हुआ हल्दी अदरक, कूटा हुआ ड्राई फ्रूट, कूटा हुआ जायफल सब डालकर इसमें अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। इस हलवे को कांच के जार में भर कर रखें और महीनों तक खाएं, ये खराब नहीं होगा। इसे प्लास्टिक के डब्बे में ना